रहीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आप लोग ये देख रहे होंगे कि हमारे यहाँ घर के ऊपर ही पता नहीं क्यों इतने ज़्यादा परिंदे उड़ रहे हैं आज। और जूम इन करें, इतने ज़्यादा परिंदे हैं कि मुझे समझ नहीं आ रही क्या कर रही है ये। ओए होए होए होए, अभी तो ये और भी ज़्यादा थे, अब काफ़ी कम हो गए हैं। ये देखें ऐसा लगे जैसे पानी में छोटी छोटी सी मछलियाँ हैं। पर मैं क्लोज़अप करता हूँ थोड़ा सा तो सही तरह नज़र आएंगे। ये देखें, ओह मैं तो इनको फॉलो भी कर सकता हूँ, पता नहीं क्या कर रहे हैं। जूम इन करके लगता थोड़े से हैं, जूम आउट करके बहुत ज़्यादा छोटे छोटे लगते हैं। ओह माय गॉड। अच्छा जी, ओके बाय।